नमस्कार दोस्तों, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, हमारा वीडियो पूरा देखिएगा और थोड़ा सा भी स्किप नहीं मत कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम करने वाले हैं बोया माइक का अनबॉक्सिंग। तो देखिए हमारा वीडियो। ये बोया माइक बहुत अच्छा माइक है, खास करके यूट्यूबरों के लिए, ट्यूटोरियल बनाने के लिए। कैमरा पे भी सपोर्ट करता है, स्मार्टफोन पे भी सपोर्ट करता है, लैपटॉप पे भी सपोर्ट करता है। इस पे एक QR कोड लगा हुआ है, जो एक QR कोड इसका पहचान है कि असली है कि नहीं। इसमें एक बार कोड होता है, उसको स्कैन करके और नेट पे चेक कर सकते हैं। तो फाइनली चलिए हम करते हैं इसका अनबॉक्सिंग और देखते हैं बोया Y-M1 माइक। बार कोड है, इसको आपको स्कैन कराना होता है कि ये सही है कि नहीं है, ओरिजिनल है कि फेक तो नहीं है। फाइनली इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। मैं दोस्तों ये इसी पैकिंग में मिला, इसलिए कि मैं दुकान से लिया हूँ, ये मैं ऑनलाइन नहीं लिया हूँ। मुझे 100-150 रुपया सस्ता पड़ा है। फाइनली दोस्तों हमको एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है। पढ़ना होगा पढ़ लीजिएगा। इसको साइड में रखते हैं और यहाँ माइक निकालते हैं। फाइनली हम माइक इस केस के अंदर है। ये देखिए, ये बोया Y-M1 है, इस पे लिखा हुआ है और बाकियों पे नहीं लिखा रहता है। मैं यूट्यूब पे काफ़ी वीडियो देखा हूँ। और इसके साथ जो सामान आता है वो है, इसके साथ बैटरी है, क्लिप है और एक 6.5 mm जैक भी है, जो कन्वर्ट करके किसी एम्पलीफायर में लगाना हो या साउंड कार्ड में लगाना हो तो लग जाएगा। क्लिप है, एक बैटरी है, पॉप फिल्टर है एक इसका। तो आपको भी लेना है तो ले सकते हैं। इसमें माइक है, यहाँ पे इसकी बैटरी लगेगी एक अंदर और इसमें 6 मीटर के समथिंग तार है। ये माइक है दोस्तों, बहुत सेंसिटिव माइक है, आप ले सकते हैं इसको। बहुत बढ़िया है यूट्यूबरों के लिए। ये 3.5 mm जैक, और दोस्तों लोग कहते हैं कि हमारा मोबाइल के साथ माइक जो आया है बहुत बढ़िया काम करता है, ऐसे करता है। हम अगले वीडियो में आपको इसका कंपैरिजन करके दिखाएंगे एक माइक के साथ। हमारे पास भी है हेडफोन जो मोबाइल के साथ इनबिल्ट आता है। यहाँ बैटरी लगेगा दोस्तों इसका, तो उसमें वो काम नहीं करता है और इतना बढ़िया काम नहीं करता है जितना बढ़िया ये काम करता है। तो अगला वीडियो एक मैं कंपैरिजन का बना दूँगा, आप लोग देख लीजिएगा कंप्रोमाइज़ करके कि कौन सा बढ़िया है। और मेरे हिसाब से इससे बढ़िया तो माइक मिलेगा नहीं। बहुत बढ़िया माइक है ये। इसके ऊपर पॉप फिल्टर फिट कर देते हैं। पॉप फिल्टर लग गया इसका, सॉरी दोस्तों। पॉप फिल्टर लग गया, इसके ऊपर एक क्लिप लग जाएगा तो आवाज़ आएगा कट से। लगे दोस्तों, सुनाई नहीं दिया होगा। और यहाँ पे बैटरी लग जाएगा इसके अंदर। और ये ऑन ऑफ का स्विच है, स्मार्टफोन पे और मोबाइल पे कैसे काम करेगा बहुत साफ दिखेगा यहाँ पे। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।